जी अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं हूं मोहम्मद अकील खालिद। तो जिस तरह पहले मैं वीडियो देता रहता हूं चैनल पे, तो आज की वीडियो है जो उसमें हम गाड़ी का इंजन चेंज करवाएंगे। हमारे पास गाड़ी है सिटी 2008 मॉडल IDSI 1.3। तो उसका जो है इंजन चेंज करवाएंगे फैसलाबाद से। तो अभी तो हम समुंदरी में ही हैं तो फैसलाबाद से वो इंजन चेंज होगा। तो फैसलाबाद जाएंगे, उधर से इंजन चेंज करवाएंगे। तो वो सारी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा, कितने का इंजन मिलता है, क्या उसमें सारा ख़र्चा आता है, क्या मजदूरी लगती है, सारा कुछ जो उसमें चेंज वगैरह होता है, सारा कुछ आपको वीडियो में दिखाएंगे। तो चलें, मैं तैयार होके फिर फैसलाबाद चलते हैं। तो उधर जाके आपको सारा रास्ते में भी वीडियो बनाएंगे और बाकी भी उधर की भी सारी वीडियो आपको दिखाएंगे आपके साथ। और आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए करें ना, जो बंदे वीडियो देखते हैं, क्योंकि मैं नई वीडियो इस तरह की लेके आता रहता हूँ। तो इस वजह से फिर नई वीडियो भी आपके साथ आपको मिलती रहेंगी। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। जो बात वगैरह कोई पूछनी हो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, और लाइक शेयर अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। तो चलते हैं फिर। तो ये जी हम जा रहे हैं फैसलाबाद में आ गए हुए हैं सिटी में, लेकिन अभी मार्केट तक नहीं पहुँचे। तो चलें, देखें आप वीडियो में। अभी जा रहे हैं रास्ते में। ये वही गाड़ी है जिसका हम इंजन चेंज करवाएंगे, होंडा सिटी। ये आप वाश कितने वैसे मर्जी मरता ही नहीं है, तो अपना मर्जी करता है। सही है। तो ये जी हमने ये वाला इंजन ख़रीदा है, जिसकी ये मैं वीडियो दिखा रहा हूँ। 21,000 रुपये का ये ख़रीदा था। साथ में अपने वाला जो था ना, वो पुराने वाला वो दिया था इनको वापसी में। तो ये वाला इंजन ख़रीदा है इनसे। वो बाकी इन्होंने खुद वाश किए हुए हैं, वाश करके रखे हुए हैं। ये अपनी हालत में इसी तरह ही पड़ा था अभी। ये तो साफ कर लिया नहीं वो अभी पैसे नहीं ना उन्हें भरने हूँ। अगे अभी पैसों तो लड़ते खटे हैं, तो फिर गल तो वही है। की चीज़ तो इनमें 2 कोयलें इसकी टूटी हुई थी, वो नीचे किसी के साथ लग के ना, जिस तरह वो ग्रिप वाली जगह टूटी हुई थी। तो वो हमें वो कोयलें ही चेंज करके देंगे। और इसमें जो था इसका रजिस्टर बेरिंग वो भी इसका बात कर रहा था, वो भी मैंने इनसे चेंज करवाया था इसका। मोबाइल भी नहीं, वो नवा तो पैना उदा मैं गल कर रहा।
ये लिखे हैं L13 ठीक है 1200 जी सिंगल काबला आया ठीक है ये प्लेट से डबल काबला सही हो गया उदा मतलब सेम हैगा कोई भी पता नहीं लगता या नंबर तो या नटा तो ठीक हो गया खुला कर दो तो इसमें सेम इंजन आते हैं दो तरह के, एक 1500 होता है, एक 1300 होता है, एक इसके ऊपर L13 और L15 लिखा होता है। तो वो खान साहब मुझे बता रहे थे कि अगर वो नंबर के अलावा आप देखना चाह रहे हैं तो वो फिर आप वो एक आप नट का फ़र्क है, सिर्फ एक नट का, उस नट से पता चलेगा ये 1300 है या 1500 है। वार करता नहीं कोई बात नहीं असल जी पे होना पता नहीं साल का पे 1.5 साल पे चक्कर खाएगा ना स्पीड ना अच्छा तो बच्चे पूछ रहे होंगे ना खत्म हो देख नहीं यार ये ना वेट खिलाना पड़ेगा बहुत मजा आया असल नहीं मैं तार के वो लगा देना सीगा लेकिन वो पहले करता वा कर रहा बात हाँ मेहरबानी करते हुए नहीं तो ये जी इसका एडजस्टर जो है वैरन वाल कर रहा था तो उन्होंने वो चेंज करके दिया है, कोयलें टूटी हुई थी तो वो चेंज करके दी हैं। तो जो हमने पुराना इंजन इनको देना है वो सिर्फ इसको जो सिल्वर नज़र आ रहा है खाली सिंपल वो देंगे, उसके साथ से जो कोयलें हैं, प्लग हैं, सेंसर वगैरह वो सारा कुछ उतार लेंगे, सिर्फ इसको ये सिल्वर का वापसी चेंज करेंगे। लेकिन ये मानते नहीं है खान इस तरह, लेकिन वो मैंने इनसे पहले बात कर ली थी कि हम आपको सारा कुछ नहीं देंगे वापस, सिर्फ वो सिल्वर का जो है वही देंगे। तो ये जी आप इंजन की हालत चेक कर सकते हैं अंदर से इसके, तो बिल्कुल साफ़ सुथरा है, अच्छी कंडीशन में है। बाहर से भी वो पड़े रहते हैं तो थोड़े बहुत हो जाते हैं रस्टी वगैरह, बाकी जो है ठीक था इंजन सारा। गियर भी बाहर कट के तो ये अभी इंजन चेंज करने के लिए पुराना इंजन का सामान उतार रहे हैं, खोल रहे हैं सारा वर्कशॉप में, ये निकालेंगे और फिर वो लगेगा। ये सारा कुछ खोल के भी देना था मुझे पुरानी असैम्बली नालों ना उन्होंने कर ली गल जो समान कोयलां थ्राटल मैनीफ्यूल ये सारा कुछ खोल लेना जी। गेट खोलने लगे ना ये जी इसका इंजन का सामान वगैरह सारा खुल चुका है, मैनीफ्यूल वगैरह थ्रॉटल वगैरह एयर क्लीनर वगैरह सारा कुछ। तो अभी ये चैन कुप्पी वगैरह से इसको ना निकालने लगे हैं बाहर।
तो ये जी इसका जो इंजन है ना, बिल्कुल ये साइड में जगह नहीं होती इंजन रखते वक्त ना, साथ में वो इसकी मेन फ्रेम की गार्डरी आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें उतारनी पड़ती हैं। ये इसकी अभी वाटर बॉडी उतार रहे हैं, ये बाद में नीचे से लगेगी इसकी। और जो है ये मेन पुली भी उतारनी पड़ेगी सारी। ये उतार के फिर वो सारा जब इंजन फिट हो जाएगा नीचे से बाद में लगेंगी ये चीज़ें। इस तरह ये फिर इंजन फिटिंग में मसला करती रहती हैं। तो ये भाई इंजन वापसी लेके जाने लगे थे तो मुझे याद आ गया कि इसमें ना प्लग पड़े अभी निकाले नहीं हैं। मैंने कहा चलें वो भी निकाल लें अपने प्लग भी इसमें से। तो वो निकाल रहे हैं अभी मैकेनिक। तो जी ये इसकी ना पुरानी क्लच प्लेट है, पुरानी जो अभी इसमें से निकली थी। तो एक साइड तो इसकी फुल ख़त्म हो चुकी है, वो जो इसमें पिन लगी हुई हैं जिन्होंने लेदर को पकड़ा हुआ है उधर तक ख़त्म हो चुकी है। तो इसमें मैंने काबली लेके ना क्लच प्लेट न्यू डाल दी थी। 2000 रुपये की क्लच प्लेट आई थी। तो दबाव वगैरह सारा उन्होंने करके दिया था इसका। तो ये न्यू क्लच प्लेट डाली है इसमें। नई बाज़ार से जो थी वो 2 तरह की थी, एक 7000 रुपये की थी, एक 8000 की थी। तो ये काबली लेके फिर वही डाल दी इधर बाज़ार से, बलालगंज से। तो ये जी इसका फ्राई व्हील वगैरह लगा रहे हैं। इसके ऊपर क्लच प्लेट, प्रेशर वगैरह, प्लेट वगैरह सारा कुछ टाइट करेंगे, अभी लगाएंगे और फिर इसको इंजन को गाड़ी के अंदर रखा जाएगा। तो ये जी अपनी जगह पे आ चुका है इंजन। वो गेयर के नट लगा रहे हैं मैकेनिक। तो ये जी अभी इंजन वगैरह सारा कुछ रखा गया है। तो अभी ये कोयले लगा रहे हैं इसके अंदर मैकेनिक, और बाकी वायरिंग वगैरह भी इसकी सारी सेट कर रहे हैं जिधर जिधर जो जो ग्रिप लगे हुए थे इसके। तो इसका अभी सारा कुछ लग चुका है। मेरे ख्याल से अभी सिर्फ रेडिएटर के पाइप वगैरह रहते हैं। पाइप वगैरह लगने के बाद ये इसको स्लग मारेंगे फिर गाड़ी को। तो ये जी इन्होंने फ्रंट वाले जो हैं प्लग उतारे हुए हैं, इस वजह से कि जो कचरा वगैरह है ना
वो निकल जाए। पीछे वाली कोयलें लगी हुई हैं, सारा कुछ लगा हुआ है, वो सलफ मार रहे हैं तो वो फायर हो रहा है और वो फायर नज़र आ रही है ऊपर जो है ना आग। तो वो सारा कुछ कचरा वगैरह जो इसमें इंजन में हो तो वो पहले निकल जाए इसी तरह। तो ये प्लग लगा के इसके बाद सलफ मारेंगे इंशाल्लाह। तो ये जी आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल हाफ स्लो स्टार्ट हुई है गाड़ी। तो ये मैकेनिक साहब अभी इसकी एक्सीलेटर दे के काफ़ी सारा खड़े हैं कि इसके फ़ैन जो हैं ऑटो चल रहे हैं। फील्ड में अगर गाड़ी आए तो फ़ैन चेक कर रहे हैं कि फ़ैन चल रहे हैं या नहीं, ऑटो जो वर्किंग में है कि नहीं। तो ये जी मैकेनिक साहब अभी ट्राई लेने का भी टायरों की चीखें निकालते इधर को जा रहे हैं, कभी इधर को जा रहे हैं और ये भी इसकी ट्राई ले रहे हैं इंजन ठीक है। तो उनके तो पास है जी। तो चलें, अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और लाइक कमेंट शेयर करिएगा अपनी मर्ज़ी से। अल्लाह हाफ़िज़।